हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मैथमेटिक्स सब में। मैं राहुल शर्मा आप सबके बीच अलजेब्रा बेसिक का पार्ट 4 लेकर आया हूं। तो चलिए आज हम लोग देखते हैं कुछ और इम्पोर्टेंट एग्जाम्पल जो बैंक, एसएससी, रेलवे के एग्ज़ाम में पूछे गए हैं और भविष्य में भी आ सकते हैं। तो चलिए देखते हैं हम लोग एग्जाम्पल। टाइप नंबर 1 अब स्टार्ट हो रहा है आपका। टाइप नंबर 1 है, जैसे एग्जाम्पल दिया हुआ है कि 4 के पावर 61 जोड़ 4 के पावर 62 जोड़ 4 के पावर 63 जोड़ 4 के पावर 64 निम्नलिखित में से किस संख्या द्वारा विभाजित होगा। सिंपल है। ये जो संख्या है निम्नलिखित में से किस संख्या द्वारा विभाजित होगा, तो जब भी बात निम्नलिखित की होगी तो हम डिपेंड हो जाते हैं ऑप्शन के ऊपर। ऑप्शन ए में है 11, ऑप्शन बी में 13, ऑप्शन सी में 17 और ऑप्शन डी में है 19। ए 11, बी 13, सी 17 और डी आपका है 19। तो ए बी सी डी सी में से कोई एक विकल्प है, कोई एक संख्या है जिससे ये विभाजित होगा और वो संख्या हमें निकालने हैं। तो सिंपल है, हम लोग इसको दो मेथड से बना सकते हैं। एक तो है कि बेसिक कॉन्सेप्ट और दूसरा है अपना देसी जुगाड़। तो सबसे पहले हम लोग सीखते हैं बेसिक कॉन्सेप्ट। जैसे दिया है 4 के पावर 61 प्लस 4 के पावर 62 प्लस 4 के पावर 63 प्लस 4 के पावर 64। तो हम इसको बनाने के लिए इसमें से क्या करते हैं कि 4 के पावर 61 को कॉमन निकाल लेते हैं। तो जब हम इसमें से 4 के पावर 61 कॉमन हम निकालेंगे तो यहाँ पर सिर्फ एक बचेगा। जब 62 को 4 यानी 62 4 में से अगर 61 4 को कॉमन निकाल लिए तो कितने 4 बचे, 1 बचे, यानी कि 4 के पावर 1 बचा। 63 में से 61 जब मैंने बाहर निकाला तो यहाँ पर क्या बचा, 4 के पावर 2। और 64 में से 61 निकाल लिया तो यहाँ पर क्या बचा, 4 के पावर 3। तो ये हो जाएगा 4 के पावर 61 इंटू ये 1 है। 4 के पावर 1 का मतलब 4, 4 के पावर 2 का मतलब होता है 16 और 4 का क्यूब होता है 64। तो ये हो जाएगा 4 के पावर 61 इंटू, अगर स्क्वायर करेंगे तो 80 और 4 84 और 1 85, यानी कि मेरा जो ये संख्या आया सो आया 4 के पावर 61 इंटू आ गया 85। तो हम लोग ये देख लेंगे कि विकल्प में कौन सा ऐसा संख्या है जो 85 को विभाजित कर सकता है। तो ऑप्शन ए में 11 है और 11 से 85 विभाजित नहीं होगा, मतलब ऑप्शन ए आंसर नहीं होगा। ऑप्शन बी है 13, इससे भी 85 विभाजित नहीं होगा, मतलब ऑप्शन बी भी आंसर नहीं होगा। लेकिन अगर ऑप्शन सी देखेंगे तो ऑप्शन सी में 17 है और 17 से ये 85 जाएगा 5 बार में, अर्थात 17 से भाग लग सकता है, यानी आंसर हम लोग का क्या होगा, सी होगा। ठीक है, तो एक तो हम लोग ऐसे निकाल सकते हैं, दूसरा है अपना एक देसी जुगाड़। तो देसी जुगाड़ ये होता है कि हम लोग इसमें इसको हल करने के लिए n स्क्वायर प्लस 1 कर देंगे, जो आएगा वही अपना आंसर होगा। n का मतलब हो गया बेस। तो इनमें देखेंगे तो इन सभी संख्याओं का बेस है कितना, 4 है। तो अपना मेथड होता है n स्क्वायर, यानी कि बेस सबका 4 है। तो ये हो जाएगा 4 का स्क्वायर प्लस 1। तो ये हो जाएगा 16 जोड़ 1 बराबर कितना, 17, जो क्या है ऑप्शन नंबर सी में है। तो हम लोग डायरेक्टली इसको ऐसे निकाल
सकते हैं। आइए एक और एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं इसमें। जैसे एग्जाम्पल है कि 3 के पावर 21 जोड़ 3 के पावर 22 जोड़ 3 के पावर 23 जोड़ 3 के पावर 24 निम्नलिखित में से किस संख्या द्वारा विभाजित होगा। सिंपल है कि 3 के पावर 21 जोड़ 3 के पावर 22 जोड़ 3 के पावर 23 जोड़ 3 के पावर 24 निम्नलिखित में से किस संख्या द्वारा विभाजित होगा। तो जब बात निम्नलिखित की है तो हम लोग डिपेंड हो गए हैं ऑप्शन के ऊपर। तो ऑप्शन ए में दिया हुआ है 7, ऑप्शन बी में है 10, सी में है 11 और डी में है 13। तो मुझे उम्मीद है कि आपका सही आंसर आ गया होगा और इसका आंसर होगा ऑप्शन बी यानी कि 10। कैसे होगा, मैंने अभी इसका एक देसी जुगाड़ आपको सिखाया था कि n² जोड़ 1 होता है। n का मतलब बेस होता है, तो इन सब का बेस इतना है 3 है, तो हो जाएगा 3 का स्क्वायर जोड़ 1 यानी 3 का स्क्वायर 9 और जोड़ 1 बराबर कितना 10, जो ऑप्शन बी में है। ठीक है, तो आइए अब हम लोग देखते हैं टाइप नेक्स्ट। टाइप नंबर दूसरा होगा। जैसे दिया हुआ है 1/6 जोड़ 1/12 जोड़ 1/20 जोड़ 1/30 जोड़ 1/42 जोड़ 1/56 इक्वल टू हुआ। तो अगर हम लोग इसको बनाएंगे तो इसका भी दो उपाय है। एक तो है जो हम लोग बचपन में सीखे हैं, मम्मी जो हम लोगों को सिखाई थी कि बेटा जब भी ऐसा सवाल हो तो सबसे पहले हम इनका एलसीएम निकालते हैं। जैसे जो हर में संख्या होगा उसका एलसीएम निकालेंगे और फिर एलसीएम निकाल करके इसको हल किया जाएगा। तो अगर मम्मी वाले मेथड से हम निकालेंगे तो निकलने के लिए तो निकल जाएगा, लेकिन इसमें ज़्यादा समय लगेंगे। कम से कम इसमें आपको 2 से 3 मिनट का समय लग ही जाएगा। तो हम लोग इसको जल्दी निकालते हैं और जल्दी निकालने के लिए हम लोग इसमें देसी जुगाड़ लगाएंगे। देखिए अगर ध्यान से हम लोग इसको देखेंगे तो ये जो क्वेश्चन है एक सीरीज का क्वेश्चन है। जैसे इनका अंतर है 6 का, इनका 8 का, 10 का, 12 का और फिर कितना 14 का। तो ये एक सीरीज है 6, 8, 10, 12 ऐसे करके सीरीज है। तो सिंपल सी बात है, आपको सोचना है कि मान लो ये एक फैमिली है, तो इस फैमिली में 2 आदमी का सबसे ज़्यादा मानदान होता है, एक बड़े आदमी का और एक छोटे आदमी का, मतलब एक बड़े सदस्य का और एक छोटे सदस्य का। तो हम लोग भी इस क्वेश्चन में वही फंडा लगाएंगे, एक छोटे वाले संख्या के बारे में सोचेंगे और फिर बड़े वाले संख्या के बारे में, बीच वाले से हमें कोई मतलब है नहीं। तो आपको सोचना ये है कि ऐसी 2 संख्या सोचिए जिसको इंटू किया जाए तो 6 आ जाए और उन दोनों संख्याओं का अंतर 1 हो। तो आप सोच लिए होंगे, और ये संख्या है कौन सी 2 और 3 यानी 1/2 गुने 1/3। वैसे ही इस जो बड़ी संख्या 56 है, इनके लिए भी ऐसी 2 संख्याएं सोचिए जिसको इंटू किया जाए तो 56 आ जाए और इनके बीच का अंतर 1 हो। तो आप बोलेंगे कि ये होगा 7 गुने 8 यानी 8 सत्ते 56 और अंतर 1 का यानी 1/7 गुने 1/8। तो देखिए मैंने अभी आपको एक बात बताया कि फैमिली में हमेशा 2 आदमी का ही मानदान होता है, एक बड़े वाले का और एक छोटे वाले का। तो हम इसमें क्या करते हैं, एक साइड से सबसे छोटी संख्या को ले लेते हैं और एक साइड से सबसे बड़ी संख्या को ले लेते हैं, और छोटे वाले में और
बड़े वाले में हमेशा लड़ाई होता है। लड़ाई होता है मतलब कि हम लोग इसको क्या करेंगे, घटा देंगे। तो अब इसका एलसीएम निकालेंगे तो क्या आएगा, 8 आएगा। 2 से 8 जाएगा कितना बार में, 1 इंटू 4 4। 8 से जाएगा 8 एक बार में, 1 गुने 1 1, घटेगा तो क्या हो जाएगा, 3/8 इसका आंसर होगा। तो हम लोग इसको ऐसे बना सकते हैं। और कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे दूसरा एग्जाम्पल है 1/2 जोड़ 1/6 जोड़ 1/12 जोड़ 1/20 जोड़ 1/30 जोड़ 1/42 जोड़ 1/56 और जोड़ 1/72 इक्वल टू व्हाट। तो अब सोचो कि 2 के लिए ऐसी 2 संख्या जिसको इंटू किया जाए तो 2 आ जाए और अंतर 1 का हो, तो 1 गुने 2 बराबर 2 और 1 और 2 का अंतर 1 होगा। मतलब इसको लिख सकते हैं 1/1 गुने 1/2। 72 के लिए भी ऐसी ही 2 संख्याएं जिसको इंटू किया जाए तो 72 आ जाए और उनके बीच का अंतर 1 हो, तो ये होगा 8×9 72, यानी 1/8 गुने 1/9, 8×9 72 हो गया और इनके बीच का अंतर 1 है। तो इधर से लेंगे छोटी संख्या मतलब 1/1 माइनस इधर से लेंगे बड़ी संख्या और 1/9, और हमेशा इनको माइनस ही किया जाएगा। तो 1 है 9 है, इसका एलसीएम 9 हो जाएगा। 1 से 9 जाएगा 9 बार में तो 9, और 9 से 9 जाएगा 1 बार में तो 1, 9 में से 1 जाएगा तो क्या आएगा, 8/9। तो हम लोग ऐसे इसको निकाल सकते हैं। एक और एग्जाम्पल इस पे देखते हैं। अगला एग्जाम्पल है 1/11 जोड़ 1/12 जोड़ 1/20 जोड़ 1/30 जोड़ 1/42 जोड़ 1/56 जोड़ 1/72 जोड़ 1/90 जोड़ 1/110 इक्वल टू व्हाट। सिंपल है। 1/11 जोड़ 1/12 जोड़ 1/20 जोड़ 1/30 जोड़ 1/42 जोड़ 1/56 जोड़ 1/72 जोड़ 1/90 जोड़ 1/110 इक्वल टू व्हाट। तो हम लोग इसमें भी वही नियम लगाएंगे। सबसे पहले यहाँ 1/11 है, तो ऐसी 2 संख्या जिसको गुना किया जाए तो 11 आ जाए और उन दोनों संख्याओं के बीच का अंतर 1 हो, तो ऐसी कोई भी संख्या नहीं है जिन्हें आपस में गुना किया जाए तो 11 हो और उनके बीच का अंतर 1 हो। तो जब ऐसी कोई संख्या नहीं है तो इसको हम छोड़ देते हैं और आगे वाले संख्या के बारे में सोचते हैं। तो 12 के लिए ऐसी 2 संख्या जिनको इंटू किया जाए तो 12 हो और उनका अंतर 1 हो, तो ये 2 है संख्या कौन कौन, 1/3 गुने 1/4 इंटू किया जाएगा तो 12 होगा और इनका अंतर 1 होगा। वैसे ही 110 के लिए तो इसको हम लिख सकते हैं 1/10 गुने 1/11। तो इधर से लेंगे छोटी संख्या अर्थात 1/3 माइनस इधर से लेंगे बड़ी संख्या अर्थात 1/11। तो ये जो वैल्यू आया 1/3 माइनस 1/11, ये वैल्यू आया यहाँ से लेकर यहाँ तक। लेकिन इसके पहले भी एक संख्या रह गया है जो है कितना, जोड़ में है 1/11, तो हम इसको लिख दिए माइनस 1/11 जोड़ 1/11 इंसिल हो गया, तो यहाँ पर क्या बचा 1/3 और आपका आंसर हो गया 1/3। चलिए तो अब हम देखते हैं इसमें अब नेक्स्ट टाइप। एग्जाम्पल जैसे हैं 1/1 इंटू 3 प्लस 1/3 इंटू 5 प्लस 1/5 इंटू 7 प्लस 1/7 इंटू 9 प्लस 1/9 इंटू 11 प्लस 1/11 इंटू 13 प्लस 1/13 इंटू 15 इक्वल टू व्हाट। हमें इस तो
इसको बनाने का भी बहुत सारा मेथड है। तो हम एक कॉन्सेप्ट समझते हैं, उसके बाद हम लोग इसमें अपना देसी जुगाड़ लगाएंगे। तो कॉन्सेप्ट देखिए, क्या हम 1/1 × 3 को ऐसे लिख सकते हैं, 1/1 - 1/3। तो जब हम इसको हल करेंगे तो इसका एलसीएम 3 होगा, इससे जाएगा 3 बार में और इससे 1 बार में, मतलब ये आ जाएगा कितना, 2/3 आ जाएगा। तो 1/1 × 3 को जब हम लोगों ने इस रूप में लिखा तो ये हो गया कितना, 2/3 हो गया। तो हम इसमें क्या करते हैं कि इसमें 1/2 से इंटू कर देते हैं, 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा कितना, 1/3 हो जाएगा। फिर इस रूप में आ गया। तो हम इस सब में 1/2 से इंटू करते हैं, तो इसको लिख सकते हैं 1/1 - 1/3 प्लस 1/3 - 1/5 प्लस 1/5 - 1/7 प्लस 1/7 - 1/9 प्लस 1/9 - 1/11 प्लस 1/11 - 1/13 प्लस 1/13 - 1/15। तो ये माइनस प्लस माइनस प्लस माइनस सब कैंसिल होते जाएगा। तो ये बचा 1/2 इंटू 1, यहाँ पे बचा 1/1 माइनस 1 आखिरी में बचा 1/15। तो हम इसके एलसीएम निकालेंगे तो 15 आएगा, 1 से जाएगा 15 बार में माइनस इससे 1 बार में, तो ये हो जाएगा 1/2 इंटू 15 में से 1 जाएगा 14/15, 2 से 7 बार में, अर्थात आंसर हो गया कितना, 7/15। तो एक तो ये आपका रहा कॉन्सेप्ट रहा। दूसरा इसका देसी जुगाड़ ये है कि मैंने आपको बताया था कि एक सीरीज का क्वेश्चन होता है, जैसे 1 3 3 5 5 7 7 9 9 11 11 13 और क्या है 13 15, मतलब इसका लास्ट वाला फर्स्ट में, लास्ट वाला फर्स्ट में, इसका लास्ट वाला फर्स्ट में, ऐसे ऐसे सीरीज है। और इन सब का डिफरेंस अगर हम देखें तो इनका अंतर है 2 का, इनका अंतर 2 का, इनका अंतर 2 का, सबका अंतर 2 2 का है। तो इसको हम लोग कॉन्सेप्ट, अगर इसको हम लोग देसी जुगाड़ से बनाएंगे, तो मैंने आपसे बताया था कि ये फैमिली है और फैमिली में 2 आदमी का सबसे ज़्यादा मानदान होता है, एक बड़े का और एक छोटे का, और बड़े और छोटे में हमेशा लड़ाई होता है। तो हम इधर से ले लेंगे छोटा संख्या, तो कौन है, 1/1 है, माइनस इधर से लेंगे बड़ा संख्या, तो बड़ा संख्या कौन है, 1/15 है, और इसमें इंटू किया जाएगा जो इनका कॉमन डिफरेंस है। तो इनका अंतर कितने का, 2 का 2 का 2 का, तो इसमें इंटू कर देंगे 1/2 से। तो अब इसका एलसीएम हो जाएगा कितना, 15, 1 से जाएगा 15 बार में और माइनस 1 इंटू 1/2, तो हो जाएगा 14/15 गुना 1/2, 2 से 7 बार में आंसर कितना आ गया, 7/15। तो हम लोग एक ऐसे भी निकाल सकते हैं, सिंपल है। एक इधर से लेंगे बड़ी संख्या और इधर से लेंगे छोटी संख्या, और इसका अंतर निकाल देंगे, और जितना अंतर आएगा उसमें इसके कॉमन डिफरेंस से इंटू कर देंगे। जैसे हम लोग इस पर एक और एग्जांपल देखते हैं। अगला क्वेश्चन है 1/1 × 4 प्लस 1/4 × 7 प्लस 1/7 × 10 प्लस 1/10 × 13 प्लस 1/13 × 16 इक्वल टू व्हाट।
तो सिंपल है, हम इधर से लेंगे छोटी संख्या को और इधर से लेंगे बड़ी संख्या को। तो छोटी संख्या 1/1 माइनस बड़ी संख्या 1/16 और इनका जो कॉमन डिफरेंस है सो इतना का है 3 3 3 3 3। तो इंटू कर देंगे 1/3 से। इसका एलसीएम निकालेंगे 16 होगा, 1 से जाएगा 16 बार में, माइनस 16 से 1 बार में, इंटू 1/3। 16 में से 1 जाएगा 15/16 गुने 1/3 से 5 बार में। आंसर कितना आ गया 5/16। तो बहुत ही आसान है। अगर हम लोग इसमें अपना देसी जुगाड़ लगाएंगे तो कॉन्सेप्ट से भी बन जाएगा, लेकिन अगर हम इसे बेसिक से बनाएंगे तो थोड़ा सा लंबा जाएगा। एक और एग्जांपल हम लोग इस पे देखते हैं। 1/5 इंटू 7 जोड़ 1/7 इंटू 9 जोड़ 1/9 इंटू 11 जोड़ 1/11 इंटू 13 जोड़ 1/13 इंटू 15 जोड़ 1/15 इंटू 17 इक्वल टू वाट। तो सिंपल है, इधर से लेंगे छोटी संख्या तो कौन सी है 1/5, इधर से लेंगे बड़ी संख्या तो कौन सी है 1/17 और इनको घटाएंगे और इसमें इंटू कर देंगे। इनके कॉमन डिफरेंस है तो डिफरेंस इनका कितने का है 2 का है सबका, तो इंटू कर देंगे 1/2 से। जब हम इनका डिफरेंस निकालेंगे तो क्या इसका एलसीएम आएगा 85, इससे जाएगा 17 बार में, माइनस इससे जाएगा 5 बार में, इंटू 1/2। 17 में से 5 जाएगा 12/85 गुने 1/2 से 6 बार में। आंसर क्या आएगा 6/85। तो अब हम लोग बना सकते हैं इसे। चलिए तब हम लोग इस पे देखते हैं टाइप नेक्स्ट। टाइप नेक्स्ट होगा, जैसे दिया हुआ है 1 माइनस 1/2 इंटू 1 माइनस 1/3 इंटू 1 माइनस 1/4 डॉट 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 इंटू 1 माइनस 1/99 इंटू 1 माइनस 1/100 इक्वल टू वाट। 1 माइनस 1/100 इक्वल टू वाट। तो इसको भी अगर हम देखेंगे तो ये भी एक सीरीज है, जैसे इसका हर 2 है, 3 है, यहाँ पे है 4, तो आगे इसके 5 6 7 ऐसे होते होते यहाँ 99 फिर आखिरी क्या है 100 है। तो डॉट डॉट का मतलब होता है कि इसके और इसके बीच में जितनी संख्याएं हैं वो सब के सब इसमें लिखा हुआ है ना। तो इसमें जो सवाल होते हैं 2 रूप में होते हैं, एक या तो माइनस वाला होता है या फिर प्लस वाला होता है। तो हम इसको देखते हैं। अगर हम इसको बेसिक से हल करेंगे तो सबसे पहले इन सबको घटाना होगा। तो अगर इसको घटाएंगे 2 1 कम 2, 2 में से अगर 1 जाएगा तो हो जाएगा 1/2 गुने 3 1 कम 3 है, 3 में से 1 जाएगा तो हो जाएगा 2/3 गुने ये हो जाएगा 3/4 गुने डॉट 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 ये हो जाएगा 98/99 गुने ये हो जाएगा कितना 99/100। ये देखिए कैंसिल कैंसिल, तो यहाँ भी 4 होगा तो यहाँ भी होगा 4/5, यानी 4 से 4 कैंसिल। जब यहाँ पे 98/99 है तो यहाँ पे होगा 97/98, यानी ये भी जाएगा और ये 99 से 99 कैंसिल। तो इधर बच्चा 1 और इधर बच्चा 100, तो आंसर क्या आ गया आपका 1/100 हो गया। इसी का हम लोग एक और रूप देखते हैं, दूसरा क्वेश्चन। इसके बाद हम लोग इसमें लगाएंगे अपना देसी जुगाड़। जैसे इसी को ऐसे लिख दे 1 जोड़ 1/2 इंटू 1 जोड़ 1/3 इंटू 1 जोड़ 1/4 डॉट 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 1 जोड़ 1/99 इंटू 1 जोड़ 1/100। तो ये माइनस में ना होकर के प्लस में है तो हम इसको प्लस कर देंगे, तो हो जाएगा 2 1 कम 2, 2 में 1 जोड़ दिए तो क्या होगा 3/2, 3 1 कम 3 में 1 जोड़ दिए 4/3, ये हो जाएगा 5/4 डॉट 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 99 1 कम 99 आए
100/99 इंटू हो जाएगा 100 एकम 100 और 1 हो जाएगा 101/100। ये देखिए इस बार ऐसे हो रहा है कैंसिल, ये 3 3 4 4, तो यहाँ जब है 5/4 तो आगे होगा कितना 6/5, मतलब ये भी हो जाएगा कैंसिल। और यहाँ जब 100/99 है तो यहाँ पे होगा यहाँ जब 100/99 है तो यहाँ पे होगा 99/98, यानी ये भी कैंसिल और ये भी कैंसिल। तो इधर बच्चा ऊपर में 101 और इधर बच्चा नीचे में 2, तो आंसर क्या हो गया 101/2। तो हमें ऐसे सवालों को इतना लंबा हल नहीं करना है, इसमें हम लोग अपना देसी जुगाड़ लगाएंगे। तो हम ऐसे सवाल को हल करने के लिए एक फर्स्ट वाले को हल करेंगे और फिर लास्ट वाले को हल करेंगे। तो फर्स्ट वाले को अगर हल करते हैं तो हो जाएगा 2 एकम 2 और 2 यहाँ पे माइनस है, तो 2 एकम 2 और 2 में से एक जाएगा तो हो जाएगा कितना 1/2। और लास्ट वाले को हल करेंगे तो 100 इकाई 100 और 100 में से एक जाएगा तो क्या हो गया 99/100। ठीक है, तो ध्यान रहे अगर सवाल आपका माइनस में दिया हो तो माइनस में जब दिया होगा तो हम इसको बनाने के लिए शुरू वाले जो भिन्न होगा उसका अंश लिखेंगे और जो आखिरी भिन्न होगा उसका हर लिखेंगे। तो ये माइनस में है तो शुरू वाला का अंश लिखेंगे, तो शुरू वाला का अंश 1 है तो 1/, आखिरी का हर लिखेंगे तो हर 100 है तो यहाँ पे हो जाएगा /100, यानी आंसर कितना आ गया 1/100। अगर यही सवाल जोड़ में होता तो हम आखिरी वाला का अंश लिखते और शुरू वाले का हर लिखते। जैसे नीचे एक है तो हम इसमें सबसे पहले शुरू वाले को हल करते हैं, तो ये हो जाएगा 2 एकम 2, 2 में 1 जोड़ दिए तो कितना 3/2, और ये हो गया 100 एकम 100 और 100 में 1 जोड़ दिए तो कितना 101/100। तो ये जो सवाल है आपका जोड़ में है, तो जब जोड़ में रहेगा तो आखिरी वाले का अंश लेंगे और शुरू वाले का हर लेंगे। तो आखिरी भिन्न का अंश क्या है 101 शुरू वाले का हर क्या है 2, तो आंसर कितना है क्या 101/2। तो ध्यान रहे ऐसे सवाल को हल करने के लिए एक शुरू वाले भिन्न को हल कर देंगे और एक आखिरी वाले को। जब सवाल माइनस में हो तो शुरू वाले का अंश लेंगे और आखिरी भिन्न का हर लेंगे, और जब सवाल जोड़ में हो तो आखिरी वाले का अंश लेंगे और शुरू वाले का हर लेंगे। इस पे और भी हम लोग एग्जाम्पल देखते हैं। दिया हुआ है 1 जोड़ 1/5, 1 जोड़ 1/6, 1 जोड़ 1/7 ... 1 जोड़ 1/999 इंटू 1 जोड़ 1/1000। तो मैंने इसका देसी जुगाड़ आपको बताया है कि जब भी ऐसा सवाल मिले तो एक शुरू वालों को हल करेंगे और एक लास्ट वाले को हल करेंगे। तो शुरू वाले को अगर हल करेंगे तो हो जाएगा 5 एकम 5 या 5 में 1 जोड़ दिए तो कितना 6/5, और आखिरी वाले को हल करेंगे तो 1000 गुने 1 1000 और इसमें 1 जोड़ दिया तो कितना 1000 1/1000। अगर सवाल जोड़ में है तो ये तो दिया है जोड़ में, तो अगर जोड़ में है तो आखिरी वाले का अंश लेंगे और शुरू वाले का हर लेंगे, अर्थात आंसर क्या हो जाएगा 1001/5। बस एक और इस पे देखते हैं 1 - 1/3 इंटू 1 - 1/4 इंटू 1 - 1/5 ... 1 - 1/n इक्वल टू व्हाट। सिंपल है। तो हम इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले शुरू वाले भिन्न को हल करते हैं तो ये हो जाएगा 3 एकम 3 अब -1, तो 3 में से 1 जाएगा तो क्या हो जाएगा ये हो जाएगा 2/3, और आखिरी वाले को हल करेंगे तो n इंटू 1, n और n में से अगर 1 माइनस करेंगे तो हो जाएगा n - 1/n। तो जब सवाल आपका माइनस में है तो शुरू वाले का अंश लेंगे और लास्ट वाले का हर लेंगे, अर्थात आंसर क्या हो जाएगा 2/n हो जाएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही रहने देते हैं, फिर हम लोग मिलेंगे अलजेब्रा बेसिक पार्ट 5 में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब आप लोग ज़रूर करेंगे ताकि
अधिक से अधिक बच्चों को इससे लाभ मिल सके। धन्यवाद।